हेलो हेलो गाइस, देखो देखो यहाँ पर तो एक बहुत बढ़िया घर बना हुआ है दोस्तों। और देखो ये घर के छत में तो एक पंखा भी लगा है दोस्तों। और ये क्या, यहाँ पर तो एक बहुत बड़ी क्रेन है। और देखो दोस्तों यहाँ पर तो एक ट्रैक्टर भी खड़ा हुआ है। और यहाँ पर तो बहुत बढ़िया बढ़िया पेड़ भी लगे हैं दोस्तों। और ये देखो ये घर का मालिक भी खड़ा हुआ है। देखो इस तरफ भी एक ट्रैक्टर खड़ा है दोस्तों। वाह नाइस दोस्तों। ओए और यहाँ देखो ये क्रेन के ऊपर तो एक फ्लाइंग डायनासोर बैठा हुआ है दोस्तों। वाह देखो देखो जेंटलमैन के घर के सामने तो बहुत सारा जगह है दोस्तों। ओए ये जेंटलमैन किसी को फोन लगा रहा है दोस्तों। देखो देखो इसने तो यहाँ पर फोन लगाया है दोस्तों। ओए लगता है इसका कुछ सामान आया हुआ है दोस्तों। देखो देखो मिनी ट्रैक्टर में कुछ सामान लोड है। ओए चलो चलो उसको बुला लो जेंटलमैन। चलो दोस्तों जेंटलमैन ने तो उसको बुला लिया है। चलो अब इसको उठाते हैं और ट्रैक्टर के ऊपर बिठाते हैं। चलो चलो अब मिनी ट्रैक्टर को यहाँ से लेकर चलते हैं सीधा जेंटलमैन के घर। ओए चलो चलो आगे बढ़ाओ। बूम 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 बूम। और आगे बढ़ाते हैं ट्रैक्टर को। बूम बूम बूम। ओए बस बस रुको रुको। चलो चलो अब जल्दी से इसको उठाते हैं और इसको छोड़ते हैं यहाँ पर। देखो देखो ये अपने दोस्त के पास आ गया। चलो अरे अरे ये क्या गिर गया। ओए चल चल खड़े हो जा। देखो दोस्तों अब ये दोनों यहाँ पर गपशप करेंगे, तब तक हम इस सामान को यहाँ पर छोड़ते हैं। देखो ट्रैक्टर को पीछे कर लिया है। चलो चलो अब जल्दी से उठाते हैं सामान को। ओए देखो देखो ये तो चेयर है। चलो चलो इसको यहाँ पर रखते हैं। अब दूसरी चेयर उठाते हैं और इसे भी नीचे रखेंगे यहाँ पर। चलो चलो अब थर्ड वाली चेयर उठाते हैं और इसको भी नीचे रखते हैं। और ये देखो फोर्थ वाली भी रख दी है दोस्तों। और ये क्या इतना बड़ा टेबल। चलो चलो मिनी ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं यहाँ से। ओए रुक जा। चलो चलो दोस्तों इसको तो लेकर आते हैं। ओए चल चल जल्दी से आ जा और ट्रॉली में बैठ जा यहाँ पर। देखो देखो गाइस ये तो ट्रॉली में ही लेट गया। चलो ट्रैक्टर को निकालते हैं यहाँ से। अब जल्दी से सारा सामान यहाँ पर अच्छे से लगाते हैं। देखो टेबल को तो बीच में कर दिया और ये दोनों चेयर इधर और ये वाली चेयर इस तरफ और ये वाली चेयर इस तरफ। वाह दोस्तों कितना बढ़िया सेट हो गया। नाइस। ओ गाइस देखो देखो यहाँ पर तो एक दूसरा आदमी खड़ा हुआ है दोस्तों। और देखो इसके हाथ में तो एक फावड़ा है। और देखो यहाँ पर तो इसे कुछ दिख रहा है दोस्तों। देखो ये इन सब को बाहर निकालने के लिए आया था। ये देखो यहाँ पर कुछ है। ओए ये क्या, ये तो थक गया है दोस्तों। देखो ये तो गिर गया। चलो चलो इसको उठाते हैं और यहाँ से चलते हैं दोस्तों और एक जेसीबी ढूंढ कर लाते हैं। ओए ये देखो जेसीबी तो यहाँ पर है। देखो ये तो यहाँ पर गाड़ियाँ लोड कर रही थी दोस्तों। देखो इसने गाड़ियाँ तो लोड ही कर दी हैं। चलो चलो इन गाड़ियों को यहाँ से निकालते हैं जल्दी से। मिनी ट्रैक्टर को निकालेंगे। बूम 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 बूम। चलो चलो दोस्तों अब ये रेड वाला ट्रक। ओए ये क्या, देखो ये तो यहाँ पर फंस रहा है। ओए बस बस रुको रुको। ओए ये ट्रक तो यहीं पर आधा खाली हो गया। चलो चलो जल्दी से जेसीबी से फिर से इसको लोड कर देते हैं। देखो देखो जेसीबी ने लोड कर दिया इसको। चलो अब इसे तो जेसीबी से ही धक्का लगाकर बाहर निकालते हैं दोस्तों। बूम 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 बूम। ओए देखो गाड़ी को तो निकाल दिया। अब जल्दी से लेकर चलते हैं। ओए देखो ये कितने जल्दी पहुंच गया दोस्तों। चलो चलो इस आदमी को साइड में करते हैं और इसका फावड़ा भी इसको दे देते हैं। चलो चलो अब मशीन से काम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ओए ये देखो यहाँ पर तो एक एनिमल फंसा हुआ था। देखो ये कौन सा एनिमल है दोस्तों। ओए ये तो वाइल्ड बियर है। चलो चलो अब यहाँ भी देखते हैं। ओए ये देखो यहाँ पर कितने सारे एनिमल दबे हैं दोस्तों। देखो एक गोट भी बाहर निकल गई। तो चलो अब और आगे चलते हैं और यहाँ पर भी देखते हैं। ओए देखो देखो यहाँ पर तो एक कैमल भी निकल गया दोस्तों। ओए चलो जल्दी से मशीन का काम बढ़ाओ भाई। यहाँ पर तो बहुत सारे एनिमल दबे हुए हैं दोस्तों। ओए ये देखो यहाँ तो एक हॉर्स भी निकल गया और देखो ये कैसे उछल रहा है दोस्तों। चलो चलो भाई अब और आगे देखते हैं यहाँ पर। ओए लगता है अब यहाँ पर कुछ नहीं है दोस्तों।
दोस्तों देखो यहाँ तो हमें कुछ भी नहीं मिल रहा है, लगता है सारे एनिमल निकल चुके हैं गाइस। चलो चलो, ओए ये क्या, देखो देखो यहाँ पर तो एक और एनिमल मिल गया गाइस। चलो चलो मशीन को हटाते हैं यहाँ से, और देखो यहाँ टोटल 5 एनिमल मिले हैं दोस्तों। अरे अरे ये क्या, यहाँ तो एक और एनिमल मिल गया। ओए देखो टोटल 6 एनिमल हो गए।